मुझे खांसी हो गई है। मुझे ना सर्दी हो गई है। मुझे लगता है ना मुझे बुखार लग गई है। इस टाइप के वाक्य को इंग्लिश में कैसे बताएंगे? तो सबसे पहले हम जानते हैं गेट मतलब होता है बीमार हो जाना। जैसे मुझे खांसी हो गई है तो आई हैव गॉट कफ। मुझे सर्दी हो गई है, आई हैव गॉट कोल्ड। मुझे बुखार लगता है, मुझे लगता है मुझे बुखार लग गई है। आई थिंक आई हैव गॉट फीवर। उसे उसे टीबी हो गई है। तो इसको कैसे बनाएंगे? कमेंट करके जरूर बताइए।